हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों मैं इरफान मलिक और ये जुपिटर आया है मेरे पास में। अभी पीछे भी मैंने वीडियो बनाई थी, एक ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। तो इसमें आवाज़ करने की प्रॉब्लम है, क्लच से बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। और अचानक से गाड़ी बंद हो गई थी, लेडीज़ के पास ये गाड़ी थी, हम इसको लेके आए 10 किलोमीटर दूर से। तो जब इसको स्टार्ट कर रहे हैं बहुत ज़्यादा आवाज़ महसूस दे रही है इसमें, और स्कूटर दबा हुआ नज़र आ रहा है, जैसे दब के चल रहा हो, घुट के चल रहा हो। यानी उन लेडीज़ ने हमें बताया कि जब मैं खुद से इसकी चढ़ाई कर रही थी तो पूरा ऊपर तक नहीं चढ़ पाया, बंद हो गया। तो अब इसमें करना क्या है इस कंडीशन में आपको दोस्तों, इसके क्लच की जो गोलियां होती है, यानी रोटर होता है जो, उसके अंदर जो हमारी गोली लगी हुई रहती है, तो उनको आपको बाहर निकालना है। कई बार रोटर भी टूट जाता है और गोलियां भी ख़राब हो जाती है। तो इसकी गोलियां ख़राब निकली है गाड़ी की, उसी की वजह से ये प्रॉब्लम कर रही थी, इतनी ज़्यादा आवाज़ कर रही थी। तो अब हमने गोली लगाई है इसमें नई, लेकिन मैं ज़्यादातर रोलन कंपनी की गोली लगाता हूँ अगर जेन्युइन नहीं है तो। फिर आपको क्लच कवर जब आपने खोल ही रखा है तो इसको भी आपको इसी के साथ साथ क्लीन करने के बाद अच्छे से ग्रीसिंग करना है आपको, ताकि इसका किक वाला सिस्टम भी बहुत स्मूथली चले, ऊपर नीचे होती रहे। क्योंकि क्या होता है कि लोगों को आदत नहीं होती किक लगाने की, लोग ज़्यादातर सेल्फ का ही इस्तेमाल करते हैं। इस वजह से इसकी किक में मिट्टी जाने की वजह से किक इसकी जाम नज़र आने लगती है। तो जैसे कस्टमर किक मारेगा तो वो नीचे ही रुक जाएगी। अब कस्टमर फिर इस चीज़ की कंप्लेन करता है कि कोई प्रॉब्लम तो आ गई है इसके अंदर जब से मैंने आप पे काम कराया। अगर आपको ये चीज़ नहीं करोगे अगर आप, तो कस्टमर आपके पास कंप्लेन लेके ज़रूर आएगा। तो इसलिए दोस्तों, आप जब भी जुपिटर खोलो तो आपको ये चीज़ ज़रूर करनी है, ग्रीसिंग ज़रूर करनी है, और फिर किक को चलाकर भी देखना है किक सही से काम कर रही है कि नहीं कर रही है। तो ये किक हमारी सही से काम कर रही है, थोड़ा चलेगी और रवा हो जाएगी। अब आप देख सकते हो मैंने इसको कम्प्लीटली बांध दिया है, तो कोई भी आवाज़ इसके अंदर नहीं है, बिल्कुल भी स्मूथली स्टार्ट हुआ है, नो आवाज़ की। थैंक यू दोस्तों।